My name is Vilas Kirti, नाइस वित्तनम मेडिकल बोर्ड। इनसे मुझे बहुत सारी सहायता हुई कि जैसे मुझे बुखार और खांसी थी, जो कोविड के लक्षण थे। मैंने तो कोविड टेस्ट तो नहीं करवाया था, पर इसके वजह से मैंने नाइस को कांटेक्ट किया कि मेरे 6-7 दिन से बुखार कम ही नहीं हो रहा है। तो उन्होंने कुछ मुझे डाइट प्रोग्राम दिए थे कि जिसमें पाइनएप्पल जूस और ऑरेंज और लेमन जूस जैसे थे, और उसके साथ नारियल पानी, जो उन्होंने जैसे भी इंस्ट्रक्शन दिए उस हिसाब से मैंने फॉलो किया। और उसके बाद मेरा बुखार अभी लगभग 98 to 99 इसमें है, और जो कांस्टेंट है। और जो मुझे खांसी भी थी वो भी कम हो गई। और उन्होंने जो भी नुस्खे मुझे बताए थे कि जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल हल्दी का कुंड खाना या सरसों का तेल अप्लाई करना छाती पे और पीठ पे, ये सब उन्होंने जैसे बताया उस तरीके से किया। और इनकी गाइडेंस के मुझे बहुत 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 सहायता हो गई। थैंक यू नाइस, मेनली सुषमा अम्मा कि जिन्होंने मुझे बहुत हेल्प किया इस बारे में, और रेगुलर फॉलो भी किया इन लोगों ने। उसके लिए मैं इनका बहुत शुक्रगुजार हूँ। थैंक यू वेरी मच।